नमस्कार दोस्तों, हाजिर हैं अगली वीडियो के साथ। पहले जो वीडियो आई थी उसमें था मीन, मीडियन, मोड और रेंज, यानी कि माध्य, माध्यक, बहुलक और परिसर। ठीक है, उससे आगे दो तीन बातें और बचती हैं। जैसे मैं कहूं कि माध्य विचलन, और इस पे पिछली बार एक क्वेश्चन था भाई हरियाणा पुलिस में माध्य विचलन के ऊपर, यानी कि मीन डेविएशन। स्पेलिंग देख लेना भाई, जो भी है माध्य विचलन, मीन डेविएशन होता क्या है। जैसे मैं कहूं कि 5 लड़कों के मैथ में नंबर है, कौन कितने कितने नंबर है भाई, वो है 10, 20, 30, 40 और 50। ये 5 लड़कों के नंबर हैं और आपसे कहेगा कि इनका माध्य विचलन यानी कि मीन डेविएशन ज्ञात कीजिए। माध्य विचलन क्या होगा? तो सबसे पहले देखो भाई, उसने बोला है माध्य विचलन, यानी कि सबसे पहले आपको माध्य मीन चाहिए, और मीन मैंने आपको पिछली वीडियो में निकालना सिखाया है। अगर कोई सीधा इस वीडियो पे है तो इससे पहले वाली वीडियो देख के आओ एक बार, क्योंकि वहां पे माध्य निकालना मैंने सिखा रखा है। क्या होगा? सभी का जोड़, जो कि कितना होगा? 150। सभी का जोड़ होगा 150, और मतलब औसत निकालना है। मीन का मतलब औसत होता है, एक तरह से एवरेज होता है। तो सभी का जोड़ होगा 1 2 3 4 5। 5 स्टूडेंट हैं तो बटे में 5, तो आप कह सकते हो कि इसका जो मीन है ना वो 30 है। इसका मीन कितना है? इसका माध्य कितना है? 30। अब होता क्या है कि आप सही में देखो ना, तो आप इसको मान लो भाई x। ये क्या होता है? x। इसके बाद आपको निकालना होता है x माइनस एक्स डैश। ये x बार क्या होता है? मैंने पहले वाली वीडियो में भी बताया था कि माध्य को, माध्य यानी कि इसको डिनोट करते हैं x बार से। ठीक है, और x ये सारी वैल्यू है, और ये होता है मोड में। अब मैं बता दूं एक बात छोटी सी, कोई भी वैल्यू अगर मोड में है उसको ऐसे 2 निशान लगा रखे हैं उसके बाहर, तो मोड का मतलब है वैल्यू चाहे माइनस की आ जाओ चाहे प्लस की, आपको प्लस की रखनी है। जैसे मैं कहूंगा कि x मतलब 10 में से आपको 30 घटाना है, क्योंकि आपका जो मीन निकल के आया है, माध्य निकल के आया है, वो 30 है। ठीक है, अब आपको 10 में से 30 घटाना है, तो आप कहोगे -20, लेकिन मैंने कहा कि मोड में होती है ये वैल्यू, तो मोड में ऑल पॉजिटिव होते हैं, तो आप कहोगे कि 20। सीधा सा मतलब होता है भाई, इनका माध्य के साथ अंतर होता है। इन सभी का माध्य निकाला हुआ है 30, और इनका 30 के साथ अंतर, 30 का 10 के साथ अंतर क्या होता है? 20। 30 का 20 के साथ अंतर 10, 30 का 30 के साथ अंतर 0, 30 का 40 के साथ अंतर, और 30 का 50 के साथ अंतर। अब इनको जोड़ दो, इन सभी को जोड़ दो, कितना आ जाएगा भाई हमारे पास? ये आ जाएगा 60। ठीक है, इनका जोड़ आएगा 60, और कितनी वैल्यू का जोड़ है? 5 स्टूडेंट का जोड़ है, तो 5 से बाहर दे दो, कितना है भाई? 12। तो आप इसका कह सकते हैं माध्य विचलन जो है ना वो 12 है। आई होगी बात समझ में? देखो, अगर नहीं कोई बात समझ में आती है तो वीडियो को एक बार फिर से पीछे करके चला के देख लो, क्योंकि वो तो आपके हाथ में बात होती है। अब मैं कहूँ कि माध्य विचलन जब भी निकालना हो ना, जिस भी नंबर का, अब मैं कहूँ कि इनका माध्य विचलन चाहिए मुझे, तो सभी का, तो माध्य विचलन का मतलब है पहले माध्य निकालो 30, फिर इनके साथ माध्य का अंतर, 30 में से 10, 30 और 10 का अंतर 20, 30 20 का अंतर 10, 30 30 का अंतर 0, 30 40 का अंतर 10, 30 50 का अंतर 20, और सारी वैल्यू पॉजिटिव लेनी है। सभी को जोड़ दो 60, कितनी वैल्यू? 5, तो बटे 5 कर दोगे तो 12। ये आ गया आपका माध्य विचलन। ठीक है, देखो ये छोटी छोटी बातें हैं, और पिछली बार इस पे क्वेश्चन भी आया था, क्योंकि जितने भी अभी माध्य विचलन पूछा था उसने, और माध्य विचलन ने आपने माध्य निकाल दिया होगा, क्योंकि काफी स्टूडेंट ऐसे आए थे जिन्होंने डायरेक्ट माध्य निकाल दिया, लेकिन वो क्वेश्चन गलत हो गया, क्योंकि उसने माध्य विचलन पूछा था, मीन डेविएशन पूछा था। ठीक है, अब मैं कहता हूं कि माध्यक विचलन, जैसे मीन डेविएशन था ना, ऐसे ही मीडियन डेविएशन भी होता है। माध्यक विचलन, माध्यक विचलन यानी कि मीडियन डेविएशन। ठीक है, अब यहाँ पे देखो, वहां पे माध्य था तो वहां पे माध्य निकालना होता है, बस
फर्क इतना ही होगा, यहाँ पे माध्यक निकालना होगा। जैसे मैं कहूँ कि कुछ संख्याएं हैं 2, 4, 6, 8, 10, ये संख्याएं हैं, ठीक है, और इनका आपको माध्यक निकालना है। और माध्यक मैंने बताया था कि अगर आप इनको असेंडिंग ऑर्डर या डिसेंडिंग ऑर्डर में रखते हैं, आरोही क्रम में या अवरोही क्रम में रखते हैं, तो सबसे बीच की जो वैल्यू होती है ना, वो माध्यक होती है। तो आप कहोगे कि माध्यक कितना है इसका माध्यक है 6। जैसे आपने इसका अंतर माध्यक के साथ लिया था ना पिछले वाले क्वेश्चन में, या माध्यक के साथ ले लो। 6 और 2 का अंतर 4, 6 और 4 का 2, 6 और 6 का अंतर 6 और 8 का 2, 6 और 10 का 4। अब सभी को जोड़ दो, 4 और 2 6, 2 8 4 12, और 12 बटे में 5 करोगे तो 2.4 इसका क्या होगा भाई, माध्यक विचलन होगा। कोई बड़ी बात नहीं थी, छोटी छोटी बातें थी। तो एक माध्य विचलन, माध्यक विचलन, फर्क यही था कि यहाँ पे आपको सभी वैल्यू का माध्य विचलन हो तो माध्य निकालना होता है, माध्यक विचलन हो तो माध्यक निकालना होता है। फिर आपने जो भी माध्य निकाला है तो माध्यक के साथ, और माध्यक निकाला है तो माध्यक के साथ, यानी कि मैं कह सकता हूँ मीन निकाला है तो मीन के साथ, और मीडियन निकाला है तो मीडियन के साथ इनका अंतर लेना है। अब हमने देखा माध्यक है 6, 6 से 2 का अंतर 4, 4 का अंतर 6 और 4 का अंतर 2, 6 और 6 का अंतर 0, 6 के साथ 8 का अंतर 2, 6 के साथ 10 का अंतर 4। सभी को जोड़ के जितनी भी वैल्यू है, जितने व्यक्ति हैं, सभी को आप क्या कहोगे भाई, जोड़ दो, जो कि कितना आ जाएगा 12, और 12 के ऊपर क्या आ जाएगा आपके पास 12/2, सॉरी 12/2 नहीं भाई, 1 2 3 4 5 थे तो 5 बटे में आएगा, ठीक कर लेना, ये 2 लिख दिया मैंने, शायद बोला 5 था, लिख 2 दिया, तो 12/5 कितना आएगा 2.4 आ जाएगा, ठीक है। ये था माध्यक विचलन। अब इससे आगे छोटे छोटे 2-3 फार्मूले हैं जो आपको जानने बहुत जरूरी है, उनसे भी क्वेश्चन आ सकता है भाई। पिछली बार तो था नहीं, लेकिन हमें कुछ एक्स्ट्रा करवाना पड़ता है, जरूर आ सकता है, तो आप वो देखिए। अब मैं कहता हूं कि मोड इज इक्वल टू 3 मीडियन और इसके बाद -2 मीन। बहुत आसान सा फार्मूला है, मोड बराबर है 3 मीडियन -2 मीन, ठीक है। मतलब आपको तीनों वैल्यू एक ही फार्मूले में दे रखी है, कहने का अर्थ है आपको कोई 2 दे रखी होंगी, तीसरी पूछ लेगा, यही आता है बस। अब जैसे मैं कहूं कि आपको मीडियन दे रखा है, आपको मीडियन यानी कि मोड क्या होता है, एक बार हिंदी में भी लिख देता हूं, मोड होता है बहुलक, ठीक है। मीडियन होता है हमारे पास माध्यक, या फिर माध्यिका भी बोल देते हैं, ठीक है, माध्यिक बोल देते हैं इसको, माध्यक। और मीन होता है माध्य, ठीक है, यानी कि बहुलक बराबर है 3 माध्यक -2 माध्य, जो भी हिंदी वाले हैं वो भी लिख लेना। अब मैंने कहा कि मीडियन यानी कि माध्यक आपको दे रखा है, मीडियन आपको दे रखा है भाई यहाँ पे 10, ठीक है, और एक दे रखा है मीन, यानी कि मीन मतलब माध्य आपको दे रखा है 6, और आपसे पूछ लेगा कि मोड क्या होगा। सोचो, ये दोनों वैल्यू देके ये पूछ सकता है, कोई भी 2 वैल्यू देके तीसरी वैल्यू पूछ सकता है। बात समझ गए होगे आप कि देखो, अब इसने कहा कि मोड बताना है, बहुलक बताओ क्या होगा, तो हमने देखा कि 3 इंटू माध्यक 10 -2 मीन माध्य 6, तो 10 या 30, 6 दूनी 12, तो ये कितना आ गया 18, तो इसका बहुलक क्या होगा भाई 18 होगा। ऐसे ही आपको 18 बहुलक दे देगा, मतलब बहुलक दे दे, मीडियन दे दे तो मीन पूछ लेगा, बहुलक के साथ माध्य दे दे तो आपसे माध्यक पूछ लेगा, मतलब कोई भी 3 में से 2 वैल्यू दी होंगी, एक पूछ लेगा। इसके बाद अगला जो फार्मूला होता है वो देखिए, अगला फार्मूला है मोड इज इक्वल टू, मोड मतलब बहुलक, मोड बराबर है मीन -3 मीन माइनस मीडियन। हिंदी वाले भी लिख लो भाई, ये बहुलक, मीन का मतलब होता है माध्य,
मीन का मतलब फिर माध्य, और मीडियन का मतलब माध्यक। ठीक है, यानी कि बहुलक बराबर है माध्य माइनस 3 गुणा माध्य माइनस माध्यक। ठीक है ना। अब यहां भी आपको क्या होगा, जैसे कि मीन दे रखा होगा, आपको मीन दे रखा है 20, और आपको मीन देके मोड और मीडियन ना देके कोई दो चीजों का अंतर दे दे, जैसे मीन माइनस मीडियन, मीन माइनस मीडियन, ये वैल्यू दे रखी है आपको, मीन माइनस मीडियन 5 दे रखा है। हो गया, पूर्ति तो करनी है। मीन का मतलब माध्य, ये माध्य और ये माध्यक, मतलब आपको माध्य दे रखा है 20, माध्य माइनस माध्यक दे रखा है 5, तो आपको माध्य दे रखा है 20 माइनस 3 गुणा माध्य माइनस माध्यक दे रखा है 5, 3 गुणा 5 तो 20 माइनस 15, यानी कि बहुलक आपके पास कितना आ जाएगा भाई, 5 आ जाएगा। ठीक है, इसके बाद एक और फार्मूला आता है, बहुत आसान सा फार्मूला है। मैं कहता हूं कि मोड यानी कि बहुलक मीडियन -2/3 -2/3 मीन माइनस मोड। मीन यानी कि मोड, मीडियन क्या होता है भाई, माध्यक, और मीन आपको पता है माध्य, मोड बहुलक। ठीक है, अब मतलब आपको मीडियन दे रखा होगा, मीडियन बराबर है यानी कि माध्यक, माध्यक दे रखा है आपको 15, और ठीक ऐसे ही माध्य माइनस बहुलक दे रखा है आपको क्या भी 18, माध्य माइनस बहुलक यानी कि ये वाली वैल्यू मीन माइनस मोड, ये वाली वैल्यू दे रखी है आपने, आपको कितने भी 18। अब देखो ये 15 माइनस 2/3 गुणा में 18, 3 छिके 18, 6 दूनी 12, 15 माइनस 12 इज इक्वल टू 3, तो आप कह सकते हैं इसका आंसर 3। भाई देखो सिंपल सी बातें जो हमारे पेपर के लायक हैं वो तो हो चुकी हैं। ठीक है, पेपर नजदीक आ रहा है तो एक बार ओवरव्यू तो देखो, इंपॉर्टेंट जो चीजें हैं वही कर लो आप सारी। ठीक है, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप डीपली जाना चाहते हो तो एक बार सभी के बारे में पढ़ो भाई, सारी चैप्टर आप करो एक बार, फिर उसके बाद क्या करेंगे, हम प्रैक्टिस करेंगे। प्रैक्टिस में आप ना डरो, जो जो मुश्किल क्वेश्चन है ना थोड़ा सा और आगे लेके जाएंगे इन सभी चैप्टर को। मैं आपको एक दिन बताऊंगा कि हम भाई मंडे को प्रैक्टिस करेंगे प्रोबेबिलिटी की, तो आप सारे प्रोबेबिलिटी पढ़ के आओ। हम प्रैक्टिस करेंगे एक मीन मीडियन मोड की, तो आप सारे मीन मीडियन मोड को एक बार क्लास देख के आओ सारे, फिर प्रैक्टिस पे आएंगे और वहां पे कुछ और बातें नहीं निकल के आएंगी। अब देखो हरियाणा जेई का एग्जाम आ गया है, HSSC ने डेट जारी कर दी है, और हो सकता है नहीं 90% चांस है कि हमारे जो पेपर है ना हरियाणा पुलिस, कलरक, ग्राम सचिव, पटवारी सारे होंगे। और आपको भी पता है कि इसमें सबसे बड़ा रोल होगा हरियाणा जीके का। ठीक है, सबसे बड़ा रोल होगा हरियाणा जीके का। और हरियाणा जीके के लिए एक बहुत ही अच्छा चैनल बताता हूं भाई, मेरा दावा है एक बार आप चैनल पे जाओगे ना तो आप निराश नहीं लौटोगे। मैं नहीं कहता कि आप सब्सक्राइब करो, लेकिन इस बात की भी मेरी गारंटी है भाई, कोई भी बगैर सब्सक्राइब करे वापिस नहीं आएगा, इस बात की मेरी गारंटी है। नाम लिखता हूं मैं, हमारे सर हैं भाई, बहुत अच्छा पढ़ाते हैं। और मैं आपको बता दूं आज के दिन चैनल बहुत अच्छा चला हुआ है। मैं कहता हूं 1 महीना नहीं हुआ है, हुआ भी नहीं 1 महीना, और उनके 7000 सब्सक्राइबर के पास जा चुके हैं। ठीक है, बहुत अच्छा करवाते हैं। और उन्होंने अभी जो ना ये कहा है कि जेई के एग्जाम से पहले मैं जितना हो सकेगा उतना कवर करवा दूंगा।
चैनल का नाम है HRGK बाय BK। सर्च मारना HRGK बाय BK। और नाम है बालकिशन कौशिक, बहुत ही उम्दा पढ़ाते हैं। उनकी तारीफ में जितने भी वर्ड कहे जाए सब बहुत कम है भाई। ऐसे ही हम मैथ के साथ और हरियाणा जीके के साथ चलते रहेंगे और पार हो जाएंगे। देखो हरियाणा जीके हमारी संस्कृति है, हमारी बोली में ही समझ में आएगी। जब तक वो हिंदी में बताएंगे ना कि भाई सुनो, हिंदी वर्ड का यूज करेंगे, तो हिंदी वर्ड में हरियाणवी के शब्द हरियाणवी कल्चर को बयान नहीं कर सकते। अगर हरियाणा जीके सीखनी है तो हरियाणवी में ही सिखाई जा सकती है। और मैं बता दूं कि भाई प्योर हरियाणवी में चलती है, बहुत मजा आता है, सर मजाक भी बहुत करते हैं और ऐसी बातें संस्कृति की बताते हैं। मतलब है ना, चाहे उनको गीत बताने हैं ना तो गीत गा के बताएंगे और डांस में नाच के भी दिखा देते हैं भाई। ठीक है मजाक था, मतलब जो भी है बात अपने कल्चर से रिलेटेड बताएंगे। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, जय हिंद जय भारत।